दोस्तों शायद आपने नोटिस किया होगा कि रात के समय एरोप्लेन पर ढेर सारी रंगीन लाइटें चमकती रहती है, पर क्या आपको भी ये लगता है कि वो रात को दूसरे एयरक्राफ्ट से बचने के लिए होती है? दरअसल दोस्तों एरोप्लेन में 1-2 तरह की नहीं बल्कि 5 तरह की लाइट्स होती हैं। पहली की रनवे टेक ऑफ लाइट जो कि हमारे व्हीकल की तरह काम करती है। दूसरी की लैंडिंग लाइट, ये एयर ट्रैफिक कंट्रोल को बताने में मदद करती है कि ये एरोप्लेन रनवे पर लैंड करने वाला है। नंबर 3 एंटी कोलिजन लाइट, ये दूसरे एयरक्राफ्ट को बताने में मदद करती है कि सामने कोई एयरक्राफ्ट उड़ रहा है। ये दिन और रात दोनों समय ब्लिंक करती रहती है। नंबर 4 नेविगेशन और पोजीशन लाइट, ये लाइट हमारे व्हीकल के इंडिकेटर की तरह काम करती है, जो कि दूसरे एयरक्राफ्ट को बताने में मदद करती है कि सामने वाला एयरक्राफ्ट किधर मुड़ने वाला है। नंबर 5 ब्लाइंडिंग स्ट्रोब लाइट, ये लाइट्स एरोप्लेन के विंग्स की टिप्स पर लगी होती है, जो कि इंजन के स्टार्ट होने से बंद होने तक चालू ही रहती है।